दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम एक 1,30,000 का अल्टीमेट गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे और इसमें आप 4K पे 2K पे अल्ट्रा सेटिंग में 60 प्लस FPS के साथ गेम खेल पाएंगे और 1080p पे तो आप 100 प्लस FPS के साथ गेम खेल पाएंगे और साथ में आप स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं और यूट्यूब के लिए वीडियो एडिट भी करना चाहते हैं तो 4K वीडियो भी आप इस पीसी में एडिट कर पाएंगे। तो आपका भी अगर इंटरेस्ट है गेम्स में, गेमिंग पीसी में, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल करके वीडियो को अंत तक देखते रहिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों आज की इस पीसी बिल्ड में जो हम प्रोसेसर यूज़ करेंगे वो है AMD की तरफ से आने वाला बहुत ही बढ़िया एक प्रोसेसर जो है Ryzen 7 2700X। दोस्तों इस प्रोसेसर को मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसका जो प्राइस जो है वो है 18,939 रुपीज़। अब आप भाई कह सकते हैं कि भाई जब 3700 है तो तुम इस प्रोसेसर को यूज़ क्यों कर रहे हो। तो दोस्तों इसका जो अभी प्राइस जो है वो Amazon पे है 29,100 रुपीज़, मतलब 30,000 के आसपास इसका प्राइस है। और इसमें भी आपको मिल रहा है 8 कोर 16 थ्रेड्स और 2700X में भी आपको मिल रहा है 8 कोर 16 थ्रेड्स। थोड़ा बहुत फर्क है, थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट हुआ है 3700X में, लेकिन इसका प्राइस है 18,000, इसका प्राइस है 29,100 रुपीज़। तो इसलिए मैं इस प्रोसेसर को यूज़ कर रहा हूँ इस पीसी बिल्ड के लिए। 2700X और 3700 में इतना कुछ फ़र्क नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि 2700X अभी बेकार हो गया है, 3700X बेहतर है, ऐसा नहीं है। 2700X बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है और इस पीसी बिल्ड में मैं इसी को यूज़ करूँगा और इसमें आपको मिलता है 8 कोर 16 थ्रेड्स, 3.7 GHz का बेस क्लॉक और 4.3 GHz का इसका बूस्ट क्लॉक और ऑन द बॉक्स आपको इसमें बहुत ही बढ़िया एक प्रिज्म कूलर मिल रहा है। और इस प्रोसेसर के साथ हम यूज़ करेंगे एक बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड जो आ रहा है गीगाबाइट की तरफ से, जो है गीगाबाइट X470 Aorus अल्ट्रा गेमिंग मदरबोर्ड। दोस्तों इस मदरबोर्ड पे आपको 11 फेस का VRM मिलता है, साथ में आपको मिलता है VRM के साथ हीट सिंक। अगर आप इस मदरबोर्ड पे Ryzen 7 2700X को ओवरक्लॉक करते हैं तो बहुत ही बढ़िया तरीके से ओवरक्लॉक होगा क्योंकि इस VRM पे आपको मिलता है हीट सिंक और हीट सिंक की वजह से VRM का जो टेम्परेचर जो है वो बढ़िया मेंटेन रहेगा। साथ में दोस्तों इस मदरबोर्ड पे आपको मिलता है 3 PCIe स्लॉट और दोस्तों इस मदरबोर्ड पे अगर आप AMD का ग्राफिक्स कार्ड यूज करते हैं तो इस पे आप 2-वे क्रॉस फायर कर सकते हैं और Nvidia का ग्राफिक्स कार्ड अगर आप यूज करते हैं तो आप SLI और NVLink दोनों ही कर सकते हैं। साथ में दोस्तों इस मदरबोर्ड पे आपको मिल जाता है 4 रैम स्लॉट, 2 M.2 स्लॉट, एक पे आपको हीट सिंक मिलता है, एक पे आपको हीट सिंक नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम एक ही NVMe M.2 SSD यूज करेंगे और उसके लिए हीट सिंक मौजूद है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों इस मदरबोर्ड पे आपको RGB मिलता है और दोस्तों हम लोग जो पीसी बिल्ड कर रहे हैं वो भी RGB पीसी बिल्ड है तो इस मदरबोर्ड पे भी आपको RGB मिल रहा है। और साथ में दोस्तों इस मदरबोर्ड में आपको सपोर्ट मिल जाता है RGB Fusion 2.0 का। साथ में दोस्तों इस मदरबोर्ड पे आपको मिल जाता है 6 SATA पोर्ट। साथ में दोस्तों इस मदरबोर्ड की अगर मैं पोर्ट की बात करूँ तो इसमें आपको सभी टाइप का पोर्ट मिल रहा है, साथ में आपको HDMI और Type-C पोर्ट भी मिल रहा है, Type-C पोर्ट दोस्तों मिल रहा है आपको। और दोस्तों इस मदरबोर्ड का जो प्राइस है Amazon पे वो है 13,452 रुपीज और इस पीसी बिल्ड के लिए मैं इसी मदरबोर्ड को यूज करूंगा। और दोस्तों हम जो पीसी बिल्ड कर रहे हैं वो एक AMD बेस्ड पीसी बिल्ड हो रहा है तो हमें एक हाई स्पीड रैम चाहिए। तो रैम में हम यूज करेंगे कोर्सेयर की तरफ से आने वाला कोर्सेयर विंजन RGB Pro 3000 मेगाहर्ट्ज का 16GB का 2 रैम यूज करेंगे। दोस्तों इस रैम में तो आपको RGB तो मिलता है, साथ में आपको एनोडाइज एल्यूमिनियम हीट सिंक मिलता है जिससे आपका रैम जो है वो ठंडा रहेगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से परफॉर्मेंस आपको डिलीवर करेगा। तो इस पीसी बिल्ड में हम इस रैम को यूज करेंगे, 16GB का 2 रैम यूज करेंगे और इसका जो टोटल प्राइस जो हो रहा है वो है 15,000 रुपीज। तो इस पीसी बिल्ड में हम इस रैम के साथ चलेंगे। और दोस्तों सभी प्रोडक्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आपको परचेस करना है तो आप परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों हम लोग का पीसी बिल्ड में प्रोसेसर, मदरबोर्ड, रैम हो चुका है। अब जो बाकी है वो है ग्राफिक्स कार्ड। अब ग्राफिक्स कार्ड में हम यूज करेंगे गीगाबाइट की तरफ से आने वाला GeForce RTX 2070 सुपर विंडफोर्स। अभी इस ग्राफिक्स कार्ड पे आपको पहले मिलता है बहुत ही बड़ा 3 फैन, मतलब इसको अगर आप ओवरक्लॉक करते हैं तो आपको कोई ओवरक्लॉक करने में प्रॉब्लम नहीं होगा, कूलिंग के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आप जितना चाहे ओवरक्लॉक करिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। साथ में दोस्तों इस ग्राफिक्स कार्ड की अगर मैं पोर्ट की बात करूं तो इसमें आपको मिलता है एक HDMI पोर्ट, 3 डिस्प्ले पोर्ट और एक Type-C पोर्ट। और दोस्तों इस ग्राफिक्स कार्ड पे आपको मिल जाता है 2560 CUDA कोर्स। साथ में अगर मैं कोर स्पीड की बात करूं तो 1785 मेगाहर्ट्ज का कोर स्पीड है। साथ में अगर मैं मेमोरी क्लॉक की बात करूं तो 14,000 मेगाहर्ट्ज का मेमोरी क्लॉक है, 8GB का GDDR6 VRAM मिलता है। साथ में मेमोरी बस की अगर मैं बात करूं तो 256 बिट का मेमोरी बस मिलता है। साथ में मेमोरी बैंडविड्थ की अगर मैं बात करूं तो 448 गीगाबिट पर सेकंड मेमोरी बैंडविड्थ मिलता है। और साथ में दोस्तों इस ग्राफिक्स कार्ड पे आपको मिल जाता है RGB Fusion 2.0 का सपोर्ट
और दोस्तों इस ग्राफिक्स कार्ड की अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो 44,000 इसका प्राइस है अमेजोन पे और बहुत ही बढ़िया ग्राफिक्स कार्ड है। तो इस पीसी बिल्ड के लिए हम इसी ग्राफिक्स कार्ड को यूज करेंगे। और दोस्तों SSD में हम यूज करेंगे सैमसंग की तरफ से आने वाला सैमसंग 970 EVO प्लस 500GB PCIe NVMe M.2 SSD। दोस्तों 500GB का हम SSD यूज करेंगे इस पीसी बिल्ड में और इस SSD में हम लोगों का गेम्स और विंडोज इंस्टॉल रहेगा और इसका जो प्राइस है अमेजोन पे वो है 10,799 रुपीज और बहुत ही बढ़िया SSD है, आप सभी को पता है। तो इस पीसी बिल्ड में हम इसी SSD को यूज करेंगे। और दोस्तों SSD के साथ हम स्टोरेज में यूज करेंगे सीगेट की तरफ से आने वाला सीगेट बैराकूडा 2TB 7200 RPM पे चलने वाला एक हार्ड डिस्क। दोस्तों बहुत ही बढ़िया हार्ड डिस्क है और इसको हम यूज करेंगे कुछ डेटा स्टोर करने के लिए और इसका जो प्राइस है अमेजोन पे वो है 4,628 रुपीज। तो इस पीसी बिल्ड में हम इस हार्ड डिस्क को यूज करेंगे। और दोस्तों इस पीसी बिल्ड में जो हम प्रोसेसर यूज कर रहे हैं इसको हम भयंकर लेवल का ओवरक्लॉक करेंगे। तो इसके लिए हमें एक अच्छा सा लिक्विड कूलर चाहिए। तो लिक्विड कूलर में हम यूज करेंगे कूलर मास्टर का मास्टर लिक्विड ML240R ARGB लिक्विड कूलर। और दोस्तों इस लिक्विड कूलर में हमें मिल जाता है 2 120mm का ARGB फैन, साथ में आपको इसका जो पंप जो है उस पर भी आपको ARGB मिल जाता है और इसका आप इफेक्ट को चेंज कर सकते हैं सॉफ्टवेयर की मदद से। और दोस्तों इस लिक्विड कूलर के साथ आपको ऑन द बॉक्स एक RGB कंट्रोलर भी मिलता है। और दोस्तों इस लिक्विड कूलर का जो प्राइस है अमेजोन पे वो है 9,150 रुपीज। तो इस पीसी बिल्ड में हम इस लिक्विड कूलर को यूज करेंगे क्योंकि हम लोग इस CPU को ओवरक्लॉक करेंगे, तो इसके लिए हम इस लिक्विड कूलर को यूज करेंगे इस पीसी बिल्ड के लिए। और दोस्तों इसके साथ हम कैबिनेट में यूज करेंगे बहुत ही बढ़िया कैबिनेट जो है कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला कूलर मास्टर मास्टर बॉक्स TD500 मेश। दोस्तों इस कैबिनेट पे आपको फ्रंट साइड पे मिल जाता है 3 120mm का ARGB फैन और दोस्तों उसके साथ आपको फ्रंट साइड पे पूरा मैश मिलता है, मतलब आपको एयर फ्लो में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके साथ आप इस कैबिनेट पे टॉप साइड पे इंस्टॉल कर सकते हैं 360mm का एक रेडिएटर, साथ पे आप बैक साइड पे एक 120mm का रेडिएटर और फैन इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके साथ दोस्तों इस कैबिनेट पे आपको साइड पे मिल जाता है टेम्पर्ड ग्लास और बहुत ही बढ़िया डिजाइन है गाइस इस कैबिनेट का। और दोस्तों उसके साथ आपको फ्रंट साइड पे मिल जाता है USB 3.0 2 पोर्ट। और दोस्तों इसका जो अमेजोन पे प्राइस है वो है 8,499 रुपीज। तो बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है। तो इस पीसी बिल्ड के लिए हम इस कैबिनेट को यूज करेंगे। और दोस्तों उसके साथ इस पीसी बिल्ड में जो हम प्रोसेसर यूज कर रहे हैं वो है Ryzen 7 2700X और ग्राफिक्स कार्ड में हम लोग यूज कर रहे हैं RTX 2070 सुपर। तो इस सभी को पावर देने के लिए हमें एक बढ़िया सा पावर सप्लाई चाहिए। तो पावर सप्लाई में हम लोग यूज करेंगे गीगाबाइट की तरफ से आने वाला GP B700H 700 वाट का 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड पावर सप्लाई। और दोस्तों ये जो पावर सप्लाई है वो मॉड्यूलर पावर सप्लाई है, मतलब इसमें आपको जो केबल की जरूरत है उसका आप यूज करिए, जिसका जरूरत नहीं है उसको आप नहीं करिए। तो इस पीसी बिल्ड में हम इस पावर सप्लाई को यूज करेंगे गीगाबाइट का 700 वाट का पावर सप्लाई। और दोस्तों इस पावर सप्लाई का जो प्राइस है अमेजोन पे वो है 4,485 रुपीज। तो इस पीसी बिल्ड में हम इस पावर सप्लाई को यूज करेंगे और ये जो पावर सप्लाई है ये कैपेबल है हम लोग का पीसी को पावर देने के लिए। तो इस पीसी बिल्ड में हम इस पावर सप्लाई को यूज करेंगे। और दोस्तों यहीं पर हम लोगों का जो पीसी बिल्ड जो है वो फुली ARGB पीसी बिल्ड है। तो यहाँ पर हम लोग का जो टोटल पीसी का जो कॉस्ट जो है वो हो चुका है 1,28,952 रुपीज। और दोस्तों इस पीसी से आप 2K पे 4K पे अल्ट्रा सेटिंग में 60+ FPS के साथ गेम खेल पाएंगे और 1080p पे आप 100+ FPS के साथ अल्ट्रा सेटिंग में गेम खेल पाएंगे। और साथ में आप इसमें स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं, अगर आप YouTube के लिए 4K वीडियो एडिट करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। और दोस्तों आज की इस पीसी में RGB में कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है, सब कुछ में आपको RGB मिल जाता है और सभी प्रोडक्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आपको परचेस करना है तो आप कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, कमेंट करके मुझे बताइए आपको वीडियो कैसा लगा है। और दोस्तों चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम लोग पीसी और पीसी गेम्स के बारे में बात करते हैं। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर लीजिए। और दोस्तों मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एंड टाटा।